نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زکوٰۃ کے نصاب کے متعلق تفصیلات گزشتہ کل عرض کی گئی تھی۔ زکوٰۃ میں بنیادی چیز ایک یہ بھی ہے، جو زکوٰۃ ادا کرنے والا اور صدقہ دینے والا شخص ہے وہ اس بات کی تحقیق کر لے اور اطمینان کر لے کہ زکوٰۃ جو میں دے رہا ہوں وہ صحیح مصرف میں خرچ ہوگی یا نہیں، اور یہ مستحق کے زکوٰۃ ہے بھی یعنی جس شخص کو میں دے رہا ہوں۔ ہمارے یہاں جیسے مشہور ہے کہ بھائی بیوگان اور یتیم لوگوں کی مدد زکوٰۃ سے کرنی چاہیے، تو بیوہ تو ہمارے ملک کی صدر بھی بن سکتی ہے، تو کیا اس کو بھی زکوٰۃ دیں گے؟ اور بیوگان اور بیوہ خواتین جو کروڑوں کے مالک اور لاکھوں کے مالک ہیں اور زکوٰۃ دیں گے آپ تو کہ ٹیلی ویژن خرید کر کے گھر کو سجائیں، جب نصاب اس کے پاس موجود ہے تو پھر یہ کہ زکوٰۃ دینے کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ اگر اسی طرح روا روی میں اور چلتے ہوئے اس بات کی تحقیق نہیں کہ کسی کو اپنی زکوٰۃ ادا کر لی اور بعد میں معلوم ہو گیا کہ یہ بھی غیر مسلم ہے، میں مسلمان سمجھ کر کے اس کو دے رہا تھا، غیر مسلم ہے، زکوٰۃ اس کی ادا نہیں ہوگی، دوبارہ سے زکوٰۃ ادا کرنی ہوگی۔ پوچھا نہیں کسی سے، مستحق کی تحقیق نہیں کی، زکوٰۃ ادا کر دی، بعد میں معلوم ہو گیا کہ یہ مالدار قسم کا انسان تھا، تو اس لاپرواہی کے نتیجے میں زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی، دوبارہ اس کے ذمہ پر زکوٰۃ لازم ہے کہ زکوٰۃ ادا کرے۔ یہ سب کو معلوم ہے، طے شدہ ہے کہ جتنی تنظیمیں ہیں وہ ایک بڑی تعداد ان تنظیموں میں یہ ہے کہ زکوٰۃ کو لے کر کے صحیح مصرف میں خرچ نہیں کرتے، تو ایسی تنظیموں کو کہ جو کہ زکوٰۃ کو لے کر کے ناجائز امور میں استعمال کریں، ان کو زکوٰۃ دینے کی اجازت نہیں۔ ملک میں مختلف قسم کے ٹرسٹ، ان کو بھی اسی طریقے پر زکوٰۃ کے مال دیتے ہیں، جو کھانا کھلاتے ہیں اور علاج کے مد میں لوگوں کو پیسے دیتے ہیں، علاج کراتے ہیں، جبکہ اس میں بھی کھانا مستحق اور غیر مستحق، مسلم اور غیر مسلم سب ان سے کھاتے ہیں، اور بعض تو ٹرسٹ والے اس قسم کے ہیں کہ خود ان کے ایمان میں بھی شک ہے وہ بھی مومن ہے یا نہیں، جو ذمہ دار ہے۔ ایمان کی تفصیلات سب کو معلوم ہیں، ایمان کی قیودات سب کو معلوم ہیں، مومن اور مسلم کون ہیں، صرف زبانی طور پر کہنے سے انسان مسلمان نہیں ہوتا، پتہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اس قسم کے ہیں نام نہاد مسلمان۔ اسلام چونکہ ایک مظلوم مذہب ہے، اس میں غیر مسلم بھی اپنے آپ کو مسلم کہہ کر کے وہ پھر بھی اسلام کو اندر داخل ہو کر کے نقصان پہنچا سکتا ہے، ہر شعبے میں، نماز میں، زکوٰۃ میں، روزے میں، حج میں، دیگر اخلاقیات کے اندر مسلم بن کر کے مسلمانوں کے صفوں میں شامل ہو کر مسلمانوں کے نظریات اور ان کا دین بگاڑے۔ اس لیے اس بات کی پوری تحقیق کی جائے
कि जिस ट्रस्ट को मैं दे रहा हूँ ये मुस्तहिकीन में ज़कात को तकसीम करेंगे बांटेंगे या मुस्तहिक और गैर मुस्तहिक, जिनके यहाँ गधे घोड़े का कोई भी फ़र्क नहीं है, वो ख़ुद भी इस्लामी इन आदाब से और इन शराइत से बिल्कुल वाकिफ ही नहीं है। इसलिए मुसलमानों से गुजारिश कि इसमें एहतियात कर लें। कुरान पाक ने ख़ुद बता दिया इन्नमस्सदक़ातुलफ़ुक़रा, सदक़ात ज़कात वाजिबा और सदक़ात सदक़ात वाजिबा लिलफ़ुक़रा, फ़कीरों के लिए। फ़कीर वो होता है कि ला यमलिकु शैन, किसी चीज़ का भी है कि मालिक ही नहीं है सरे से, और वल मसाकीन, और मिस्कीन वो है कि अगर मामूली कोई चीज़ तो उसके पास हो लेकिन उनके हाजात और उनकी ज़रूरियात के लिए किसी तरह भी वो काफ़ी ना हो। इन्नमा सदक़ातु लिलफ़ुक़रा वल मसाकीन, फ़ुक़रा को ज़कात दी जाएगी और मसाकीन को। वल आमिलीन अलैहा, और जो ज़कात वसूल करने पर आमिलीन होते हैं और मज़दूर तबका बैतुल माल का इस्लामी हुकूमत के, जो दूर जा जा करके अस्हाबुल अम्वाल से जायदाद वाले लोगों से ज़कात वसूल करके ला करके बैतुल माल में पहुंचा देते हैं, बैतुल माल से और ज़कात के अम्वाल से इनकी तनख्वाहें और इनका मुशाहरा और वजीफ़ शहरिया इसी ज़कात से यह कि अदा की जाएगी। हमारे बैंकों में जो पैसे काटे जाते हैं, अब जो जितना जमा किया है, अब हुकूमत ने ऐलान भी कर दिया कि जी तनख्वाहें ज़कात के पैसों से इस वक्त यह कि दी जाएंगी। अल्लाह जाने कि किस मुफ्ती ने ये मसला इनके लिए पास किया है और किसने इनको ये इजाज़त दी। वो खल्क़े खुदा के पैसों को इस तरीके पर गलत जगह पर इस्तेमाल करने के फतवा दे रहे हैं, इसकी इजाज़त नहीं। और वैसे बैंकों में एहतियात की जाए कि बैंकों में पैसा ना रखा जाए। आपकी जो ज़कात की कटौती होती है, सवाल यह कि खुम्स की कटौती क्यों नहीं होती, खुम्स वालों की रियायत क्यों है, इस बुनियाद पर कि हम अपने तहकीक के मुताबिक वो कहते हैं और अपने दानिश के मुताबिक खुम्स अदा करेंगे, तो फिर आम मुसलमान को इसकी इजाज़त क्यों नहीं है। वो अपने दानिश और अपने तहकीक के मुताबिक उनके रिश्तेदार और अजीज़ व अकारिब, बजाय इसके कि हुकूमत और बैंक ज़कात की कटौती करके वो अपने तौर पर दूर दराज इलाकों में बांटे, पहले तो वो बांटते भी नहीं है, लेकिन अगर बांटे तो ख़ज़ मिन अग़नियाहिम व तुरद्दु अला फ़ुक़राहिम। ज़कात में उसूल ये है कि जिस इलाके के हैं, जिन लोगों से वसूल की जाती वहाँ के फ़ुक़रा और मिस्कीनों को ज़कात दी जाए, लेकिन अगर वो इतने मोहताज ना हो तो फिर नकल ज़कात वहाँ से ज़कात को दूसरी जगह मुंतकिल करें। हुकूमत तो अब जो जिन लोगों के पैसे हैं उनके अपने रिश्तेदार, अपने अजीज़ व अकारिब, चचा है, मामू है, खाला है और फूफियाँ हैं और चचेजाद भाई है, बहनें हैं, मामूजाद भाई और बहनें, दीगर रिश्तेदार उनके, इन सब को ज़कात देने की इजाज़त है। ये क्या जुल्म है कि बंदा तो यही है जो किसी का भतीजा है और उसका चचा मोहताज है, फूफी मोहताज है और खाला मोहताज है, मामू मोहताज है और चचा की औलाद मोहताज है, इनकी ज़कात को बैंक काट करके वो अपने तौर पर दूसरों को मुंतकिल करके दे दे। इस वजह से इस बात की तहकीक की जाए, एहतियात करें कि बैंक में पैसे ही नहीं रखें, और अगर रखा तो साल जैसे पूरा उससे पहले निकालें ताकि ज़कात कटौती की नौबत ना आ जाए, न रहे बांस न बजे बांसरी। सोचना चाहिए कि खुम्स के सिलसिले में हुकूमत ये कि खुम्स नहीं काटती, वो अपने तौर पर यह कि ये लोग देते हैं। इस वजह से इन्नमस्सदक़ातुलफ़ुक़रा, फ़कीरों के लिए, वल मसाकीन और मसाकीन पर ख़र्च की जाए, वल आमिलीन अलैहा, जो आमिल और जो ज़कात वसूल करने पर जो मज़दूर तबका है हुकूमत के तरफ से, उनकी तनख्वाहें अदा की जाएँ। वल मुअल्लफ़त क़ुलूबुहुम,
और काफिरों की तालीफ़ कल्ब के लिए कि इस्लाम से वो मानूस हो जाएं। अब ये कि इस्लाम को अल्लाह ने इज़्ज़त दी, इस वक्त इसकी इजाज़त नहीं है, उलमा की एक राय ये है, लेकिन ताम जो सरहदात पर जान से मुसलमानों को ख़तरा हो, उन सरहदात पर जो काफिर बैठे हुए गैर मुस्लिम, उनको ज़कात दे करके ताकि वो आपकी जासूसी न करें, बल्कि यह है कि काफिरों की खबरें आपको पहुँचाएँ, उनको मानूस करने के लिए ये अदा कर सकते हैं। इसी तरीके पर बाज़ कमज़ोर इस्लाम वाले हजरात हैं कि ईमान उनका कमज़ोर है, उनको दे देना ताकि इस्लाम पर यह कि वो जम जाएँ। बस सूरतें इसकी है, वलमुअल्लफ़त क़ुलूबुहुम व फिर रिक़ाबे। आजकल तो फ़क़्र रिक़ाब वाला मसला नहीं है कि कोई ग़ुलामी में फंसा हुआ है, किसी का ग़ुलाम है और वो तय कर लेता है अपने आका से कि 10,000 में आपको दे दूँगा, आप मुझे आज़ाद कर दें। इस वक्त तो ये सूरत हाल नहीं है, लेकिन किसी ज़माने में ये मसरफ़ भी था और इस पर भी अमल था। वह फिर रिक़ाब वलग़ारिमीन, और कर्ज़ों में डूबा हुआ। याद रहे कि कर्ज़दार वो जो अपने हाजात असलिये के लिए, खाने के लिए, पीने के लिए, कपड़ों के लिए, अपने ज़रूरी हाजात के लिए जिसने कर्ज़ा लिया और कर्ज़ों में दबा हुआ है। बाकी वैसे तिजारती कर्ज़े हैं, एक आदमी 15 करोड़ की फैक्ट्री है, उसके पास 20 करोड़ की फैक्ट्री है, और यह कि वो 40-50 करोड़ और कर्ज़दार है, दूसरी फैक्ट्री उसने लगाई है, तो इसको भी ज़कात दे देना। तो इसमें फिर पाकिस्तान और दुनिया भर के जितने सरमायादार हैं, बल्कि ये सलातीन हमारे बादशाह, ये भाई कोई सदर है, कोई वज़ीर आज़म है, ये मुस्तहिक होंगे ज़कात के, ज़्यादातर इनको ज़कात अदा की जाए। इसलिए तिजारती कर्ज़ों को कोई शुमार करता भी नहीं है, और वो कर्ज़े जिसने अपने हाजात असलिये के लिए अगर किसी ने लिए और इस तरह कर्ज़ों में डूबा हुआ, वफ़ी सबीलिल्लाह मुजाहिदीन, मुजाहिदीन इसके मुस्तहिक है। अब ये कि जी मुजाहिदीन कहाँ हैं, वो सबको पता है, फ़लस्तीन के मुजाहिदीन हैं, बर्मा के मुजाहिदीन हैं, इसी तरीके पर अफ़गानिस्तान के मुजाहिदीन हैं। अब ये कि एजेंसी वाले इनमें घुस गए हैं, तो एजेंसी वाले कहाँ नहीं है, एजेंसी वाले तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में भी घुसे हुए, वो भी नबी से अपने आप को यह कि छुपाते, लेकिन अल्लाह ने सब कुछ उनका नबी को बता दिया। वो मुनाफिकीन होते थे, वही तो एजेंसी वाले। तो अगर मुजाहिदीन के सफ़ों में कुछ एजेंसी वाले आ गए अफ़गानिस्तान में, या यह है कि बर्मा में, या किसी जगह फ़लस्तीन में, तो आप ये कह कर कि चूँकि एजेंसी वाले आ गए लिहाजा इनको ज़कात देने की इजाज़त नहीं है, ये उज़्र लंग है। मुजाहिदीन को देने में और ज़्यादा सवाब है। आम जगहों में अगर आप 1 रुपये देंगे तो 10 रुपये का सवाब आपको मिलेगा, मुजाहिदीन को अगर देंगे 1 रुपये 700 रुपये का सवाब आपको मिलेगा। और वह अपनी सबील आखिरी मसरफ़ फरमाया कि मुसाफिर जो अपने इलाके से कटा हुआ है, अगरचे इलाके में उसकी प्रॉपर्टी जायदाद है, लेकिन उस तक उसकी रसाई नहीं है, इस वक्त जहाँ मकाम सफ़र में जिस इलाके में फंसा हुआ है वहाँ उसके पास कुछ नहीं है, ऐसे लोगों को ज़कात देना ही चाहिए और ज़कात ही गई। ये ज़कात वाजिबा की बात है, सदक़ात वाजिबा की। नफली सदक़ा आप किसी को भी दे सकते हैं, नफली सदक़ा आप गैर मुस्लिम को भी दे सकते हैं, गैर मुस्लिम को सदक़ात वाजिबा देने की इजाज़त नहीं, नफली सदक़ों को दे सकते हैं। उसूल ये है ज़कात देने में कि अपने उसूल, जैसे कि बाप है, दादा है, परदादा है, इससे ऊपर सिलसिला, और इसी तरीके पर यह है कि माँ है, और यह कि नाना है, और इसी तरह नानी, दादा दादी, और अपने फ़ुरू कि इंसान का अपना बेटा है या बेटी है, बेटा और पोते पोतियाँ, और बेटी के औलाद नवासे और नवासियाँ, इनको ज़कात नहीं दे सकते। बाकी ये कि जो उसूल और फ़ुरू में दाखिल नहीं है, चचा है, चची है, और इसी तरीके पर यह है कि मामू है, खाला है,
और उनकी औलाद है, दीगर रिश्तेदार है, उनको ज़कात दे सकते हैं और देना भी उन्हीं को चाहिए। मदारिस, वो भी आपकी ज़कात के बेहतरीन मसरफ है, लेकिन जिस इलाके में जो भी मदरसा है वहाँ के लोगों से गुजारिश है कि मदरसे को भी जांच ले। अब ये तो मुस्तकिल एक बिज़नेस ये भी शुरू हो चुका है कि बाज़े इस किस्म के लोग हैं कि यकुम रमज़ान से ले करके वो पहले उनकी दाढ़ियाँ भी नहीं होती, 3 महीने पहले दाढ़ी रखना शुरू कर देते हैं और कराची के जो नेक नीयत लोग या लाहौर के जहाँ बड़े सरमाएदार लोग होते हैं जो अल्लाह की राह में देते हैं और मदारिस को खूब देते हैं, अब उसमें असल जो काम करने वाले अहले मदारिस है वो 100 में शायद ये है कि 50% भी है, 40%, और उसमें 60% वो है कि झूठ है। इसलिए किसी बड़े इदारे से उनकी तस्दीक कराई जाए। पाकिस्तान में जो बड़े इदारे होते हैं, चाहे वो बरेलवी हजरात के हों, जमात इस्लामी के हों, बड़े इदारे मशहूर हैं, इसी तरीके पर देवबंदी हजरात के, इस तरीके पर ये मुस्तकिल एक बिज़नेस और एक कारोबार इनका शुरू हो गया। न वो नमाज़ पढ़ते हैं न तरावियाँ पढ़ते हैं, और सबसे ज़्यादा दुनिया चूँकि धोखा वाली चीज़ है, इन धोखाबाजों के पास चला जाता है, जिसकी वजह से अहले इल्म बदनाम हो चुके, उलमा को और मदारिस को, अहले इल्म को इन्होंने बदनाम किए। कराची में चूँकि हमें मालूम है, बहुत सी जगहों में लोग इनको गिरफ़्तार करके फिर हमें बताते हैं, ख़ुद मेरे नाम पे कितने लोगों को हमने पकड़ लिया। बिनोरी टाउन के साथ भी ये जुल्म ज़्यादती है, दारुल उलूम के साथ भी है, जामे फारूक के बड़े इदारे हैं, अहसन उलूम, इनके नाम पे लोग इस किस्म के खुद साख्ता किस्म के उनके नुमाइंदे बने हुए हैं। न हज़रत अक़दस मौलाना ज़रवली को इसका इलम है, न हज़रत अक़दस मौलाना अब्दुर्रज़ाक़ इस्कंदर को, न मौलाना तक़ी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, न अहले जामे फारूकिया को इसका इलम। खालिस धोखा है और झूठ है, इसलिए ऐसे रवा रवी में और ऐसे चलते हुए ज़कात के पैसे आप उनको न दें। बड़े इदारों से उनकी तस्दीक करें और यह कि बड़े इदारों के नुमाइंदों को फ़ोन करके उनकी पूरी तस्दीक कर लें। बग़ैर तहकीक के और बग़ैर तस्दीक के इस तरीके पर इदारे आपके ज़्यादा मुस्तहिक है सदक़ात और ज़कात के, और पता भी होता है कि कौन सा इदारा कितना काम कर रहा है, मोहतमिम कितना। बाज़ इदारे तो ऐसे कि माशाल्लाह मोहतमिम साहब है भी जाहिल है, और मोहतमिम साहब की अय्याशियाँ जो है, और इसी तरीके पर यह कि सबक पढ़ना पढ़ाना तो ख़ुद उसको कुरान सुन्नत में कोई शुद्ध बुद्ध ही नहीं है। बाज़ ऐसे इदारों के मोहतमिम हजरात से मेरी मुलाकात होती है कि जो एक सबक भी नहीं पढ़ाते, और बाज़ तो फारिग ही नहीं है, लेकिन ये एक बिज़नेस उन्होंने समझा, इसको शुरू किया। इस बारे में मुसलमान हजरात यह की तहकीक करें, आपके अपने रिश्तेदार चचा और फूफी खाला उनकी औलाद आपके हमसाए कुर्ब जवार वाले वो ज़्यादा मुस्तहिक है, आप उन्हीं को दे दें। और इदारों में अलबत्त यह है कि इदारे आपके वो भी ज़्यादा मुस्तहिक है। इदारे में फिर ये कि आपके सदक़े का सवाब तो अलग आपको मिलेगा, सही मसरफ़ में ख़र्च भी हो रहा है, और साथ साथ इशात दीन में आप मुमिद और मुआविन भी है। इसलिए अल्लाह की ज़ात से कभी उम्मीद है कि यहाँ भी डबल ही सवाब आपको मिलेगा। अपने इदारों की निगरानी कर लें, किसी हुकूमत की पुश्त बनाई इनको हासिल नहीं है, हुकूमतों के सारे पैसे वो तो खर्च होते हैं, क्रिकेट पर, हॉकी पर और इन चीज़ों पर उनके पैसे लगते हैं, और फहाशी और उरियानी फैलाने में आपकी ज़कात के पैसे को वो खर्च करते हैं, शराब नोशी पर भी खर्च करते हैं, ये तयशुदा है। बैंकों से जिसकी कटौती होती है वो भी इसी तरीके पर। बाकी कहते हैं कि मुसीबत सैलाब आफात के लिए ये सारा पैसा हम जमा करते, तो अभी करोना में करें, आपके पास कितने साल की ज़कात जमा हो गई होगी, कर लें इसको। और डॉक्टर गरीब ये है कि खुद तड़प तड़प करके ये है कि वो मर रहे हैं, उनके इलाज की भी कोई सूरत बन नहीं रही है। इसलिए गुजारिश ये थी कि जहाँ ज़कात आप दे रहे हैं, माल अपना खपा रहे हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए दे भी रहे हैं, तो थोड़ी सी ये जहमत भी आप गवारा कर लें कि तहकीक कर लें कि जिनको मैं ज़कात दे रहा हूँ वो मुस्तहिक है भी या नहीं है। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके सदक़ात और आपकी ज़कात को अपने बारगाह में कबूल फरमाएँ,
और अपनी खुशनूदी के लिए इनको कबूल फरमाएँ। आपके सवालात हैं, मोहम्मद हसन साहब इंडिया से। सूरत मसला ये कि एक बेवा औरत जो ख़ुद साहिब निसाब है, वो ज़कात का मसरफ है या नहीं? नहीं जी, जो ख़ुद साहिब निसाब है, निसाब ज़कात उसके पास मौजूद है या सदक़तुल फितर और कुर्बानी का निसाब मौजूद है, दोनों सूरतों में से किसी तरह भी वो उसको यह है कि वो ज़कात का मसरफ नहीं है, उसको ज़कात देने की इजाज़त नहीं। अगर नहीं तो इस पर ज़कात फ़र्ज़ है, इस तरह इसकी औलाद जो कि असल में ज़कात का निसाब अलग है, अगर ज़कात का निसाब उस पास मौजूद है तो ख़ुद उस पर ज़कात फ़र्ज़ है, और सदक़तुल फितर और कुर्बानी के निसाब में सदक़तुल फितर कुर्बानी तो उस पर लाजिम है, लेकिन वो ज़कात ले नहीं सकती और अलबत्त ज़कात उस पर लाजिम नहीं है। ये दोनों निसाबों में फ़र्क मैंने बयान किया है, और अगर आपको इसकी इत्तला न मिली हो तो आप मालूम कर लें। इस तरह की इसके औलाद जो कि अभी नाबालिग है, इनको ज़कात देने का क्या हुक्म है, जबकि इसकी माँ कफालत करती है। जब माँ साहिब निसाब है, औलाद नाबालिग है, वही हुक्म होगा, उनको ज़कात देने की इजाज़त नहीं होगी और माँ ही की कफालत। बाकी ये कि कोई मोहताज है आजकल के अखराजात में, तो उसके लिए बेहतर तरीका ये है कि नफली सदक़ात से उनकी मदद की जाए, नफली सदक़ात से, या ये है कि आप तमलीक करके दे दो। कोई किसी को मसला मालूम हो, शरई मसला, एक आदमी से आप ये कह दें जो कि मुस्तहिक ज़कात है, गरीब है, उसे कह दो भाई फलाना बेवा को 10,000 रुपये कर्ज़ा करके आप कहीं से गिफ्ट करके दे दो, और हम यह है कि आपके इंशाल्लाह इसका इस कर्ज़े का इंतज़ाम हम करेंगे। अब कोई मुस्तहिक और गरीब वो 10,000 या 5,000 कर्ज़ा ले करके वो मसले को समझता है, बशर्ते कि मसले को जानता हो, वो इस बेवा को दे दें, और आप ये जो मुस्तहिक जिसने कर्ज़ा लिया 10,000 का, इसको आप ये है कि 11,000 दे दें, इसको 12,000 दे दें, 1,000 2,000 ये गरीब ख़ुद खपाएगा, बाकी कर्ज़ा देगा मसले से। सईद को भी बराह रास्त ज़कात देने की इजाज़त नहीं, उसका हीला भी यही है, यही तरतीब है उसकी। अली जान मलीर बलूचिस्तान, आप फरमाते हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि हम कमज़ोर हैं इसलिए रोज़ा नहीं रखते, आप हमें आगाह करें कि किस हद तक कमज़ोरी में रोज़ा छोड़ना है। कमज़ोरी भाई ज़ाहिर है कि कुश्ती तो आपको लड़ना ही नहीं है, किसी से कुश्ती तो कराना भी नहीं है आपको। अगर कोई बीमारी है इस किस्म के कि उस बीमारी के होते हुए बीमारी के बढ़ने का अंदेशा है, और यह है कि वैसे 10-15 दिन में ठीक होने की तवक्को है, रोज़ा आप रखेंगे तो ये बीमारी आपकी तवील हो जाएगी, तो इन लोगों को तो इजाज़त है, मुसाफिर को भी इजाज़त है कि वो रोज़ा न रखे, बाद में उसकी कज़ा कर ले। बाकी घर बैठे उसको कोई बीमारी भी नहीं है, बालिग भी है, अकिल भी है, और बाकी सारे काम करता है, भाग दौड़ कर सकता है, लेकिन रोज़े के लिए वो कहते हैं कि जी मैं मुझे कमज़ोरी है। इस किस्म की कोई कमज़ोरी नहीं होती, उस कमज़ोरी की तशखीस और तयीन खुदा तर्स किसी कोई डॉक्टर आपको बता दे जबकि कोई बीमारी हो, वरना इस तरीके वर्जी की में थोड़ी सी कमज़ोरी तो हो जाती है, थोड़ी सी कमज़ोरी तो आम दिनों के अंदर भी, अगर खाना आपको टाइम पर न मिले, पानी भी अगर न मिले थोड़ी सी, तो कुछ तो भूखा रखना और कुछ प्यासा रखना आपको, अल्लाह ताला चाहता भी है कि आपको कम अज़ कम एहसास और अंदाज़ा हो जाए कि आप चंद घंटों के लिए भूख और प्यास की शिद्दत और मशक्क़त आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो वो लोग के जिनके घरों में चूल्हे ही नहीं जलते, आज रात को है तो कल सुबह को नहीं है, कल सुबह को खाना है तो फिर कल शाम को नहीं है, इनके एहसास दिलाने के लिए। इस वजह से बीमारी अगर नहीं है और सफ़र भी नहीं है, किसी जिहाद पे जा भी नहीं रहा है, ठीक ठाक तंदुरुस्त आदमी है कि रोज़ा रखूँगा कमज़ोर हो जाऊँगा, ये कमज़ोरी इस किस्म की कमज़ोरी का एतबार नहीं है। बूढ़े हों, बूढ़ियाँ ख़वातीन या दीगर दूध पिलाने वाली ख़वातीन, उनकी तो इजाज़त है, बाकी इस तरह आपको इजाज़त नहीं होगी। फिर आप मलीर बलूचिस्तान से जब आप बता रहे, वहाँ की आब हवा तो बहुत अच्छा है, मलीर बलूचिस्तान तो वो मेरा ही इलाका है, वहाँ रोज़ा रखने से न पहले कोई मरा है, न ये है कि अल्लाह आपका भला करे मरेगा, आप भी रोज़ा रख लें इंशाल्लाह मरेंगे नहीं, और मलीर तो मेरा ही मुल्क है। तो इस वजह से अहमद कोयटा सवाल, हम घर पर ख़त्म कुरान की तरावी जमात के साथ पढ़ते हैं,
तो वह मस्तूरात भी हमारे साथ जमात में शरीक होती है, जिसकी वजह से हम मर्द छत पर खड़े होते हैं और औरतें नीचे होती है। तो क्या इस तरह तरावी पढ़ना दुरुस्त है? अगर यह तरीका दुरुस्त नहीं तो जो तरावी हमने मजकूर तरीके से पढ़ी है तो क्या वो सही हुई या इनका लौटाना ज़रूरी है? जहाँ आपका इमाम साहब खड़ा है, इमाम के साथ वहाँ मर्द हजरात हों, ख़वातीन जिस तबके में इमाम खड़ा है उस तबके में मर्द हों, और फिर यह है कि ख़वातीन यह है कि दूसरे तबके में हो, पर्दे का इस तरह इंतज़ाम हो, नमाज आपकी हो गई है। बाकी इमाम साहब को अगर ख़वातीन के साथ यह है कि खड़ा किया है तब भी नमाज तो यह है कि हो जाएगी, अगर यह है कि पर्दा है, बाकी यह कि वो अच्छा नहीं है। बाकी जो तरावियाँ इससे पहले पढ़ी है, मसला यही मैंने अर्ज़ कर लिया, उनको लौटाने की ज़रूरत नहीं है। लूडो खेलने का हुक्म इरशाद फरमाएं हाफिज़ फरहान साहब चकवाल, लूडो खेलने का शरी हुक्म इरशाद फरमाएं, घरों में जवान बहन भाइयों का खेलना, इसके बारे शरी हुक्म बयान फरमाएं। आप तो हाफिज़ कुरान हैं, आपके लिए बेहतरीन मशगला और मसरूफियत कुरान पाक की तिलावत करें या किसी कारी साहब की तिलावत को सुने, ज़िक्र व अज़कार करें। बाकी ये कि अगर लोग वक्त पास करने के लिए वक्ती तौर पर लूडो खेलते हैं, गुंजाइश इसकी है, लेकिन ये शर्त है कि नमाजें फौत न हो और आपके यह कि आमाल ज़रूरी आमाल के अंदर यह कि उससे कोई खलल ना आ जाए। तो इस तरह रवा रवि में ऐसे कुछ खेल लिया तो कोई मसला नहीं। सवाल, कुर्सी पर नमाज पढ़ना कैसे है और जो पढ़ते हैं वो सफ़ के आगे होते हैं, कुर्सी पीछे जो उसके कदम है वो सफ़ के साथ बराबर हो। अब ज़ाहिर आदमी उसमें बैठता है तो कुछ आगे निकला हुआ मालूम होता है तो कोई परवाह नहीं है, कुर्सी खुद सफ में बराबर ही यह कि हो। मेहरान कासिम साहब ज़िले दीर से फरमाते हैं, अगर कोई इंसान रात भर जागता है और रात के आखिरी पहर आखिरी हिस्से में कुछ नवाफिल पढ़ना चाहे तो क्या इन नवाफिल की नियत तहज्जुद की नमाज से कर सकता है? जी बिल्कुल कर सकता है। और फरमाते हैं तहज्जुद पढ़ने के लिए सोना ज़रूरी है या नहीं? नहीं, कोई सोना ज़रूरी नहीं है, बल्कि यह है कि आप इसमें जो उलमा हैं और तलबा हैं आम तौर पर हमारे बाज़ अकाबरीन इसकी भी इजाज़त देते हैं कि रात को 11 बजे 12 बजे वो 8 रकात पढ़ करके तहज्जुद की गरज से वो सो जाएं, इसलिए कि पूरे दिन पढ़ते हैं, पढ़ाने वाले मुतालक करने वाले लोग एक मरतबा वो सो गए तो फिर आधी रात को उनके लिए उठना मुश्किल है। तो एक तो ये उलमा और तलबा के लिए ये सिलसिला है, आम आदमी तालिब इल्म और आलिम अगर है नहीं है तो तब भी कुछ रात को 1 बजे के टाइम पे इस तरह जैसे आप बता रहे हैं कि सोता नहीं है और आखिरी हिस्से में रात के वो तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल तहज्जुद पढ़े। तहज्जुद के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि एक मरतबा सो जाए फिर उठ करके उसके बाद पढ़े, नहीं। सवाल, अहले हदीस लोगों की अजान से इफ्तार करना दुरुस्त है या नहीं है? बिल्कुल दुरुस्त है, अहले हदीस भी यही है। सूरज जब गुरूब होगा और सूरज के गुरूब होने का तहक्क और यकीन हो तो उस वक्त ये है कि ये अजान देते हैं ये हजरात, बिल्कुल इनके पीछे नमाज भी दुरुस्त है, बशर्ते कि तहारत के मसाइल का अहतमाम कर लें। बाज़ हजरात ये कि हनफिये को जलाने के लिए बिल्कुल बारीक किस्म के जुराबों पर मसह भी करते हैं, अल्लाह ही उन पर रहम फरमाए, और ज़रूरत भी मसह की नहीं होती है लेकिन बस वो तो तहारत के मसाइल का अहतमाम भी करें, और बशर्ते कि वो आइम्मा और असलाफ और सलफ़ पर तबर्रो न करें और उनको गालियाँ उनकी गुस्ताखी न करें, उनके पीछे नमाज भी दुरुस्त है, और अगर गालियाँ दे भी दे दें तो तब भी नमाज पढ़ेंगे, नमाज नमाज हो जाएगी। ये हजरात ये कि इसमें ये मुशरिक नहीं है, बिदती भी नहीं है, इनकी अजान पर यह है कि नमाज़ें भी इनके पीछे पढ़ सकते हैं और इसी तरीके पर यह है कि इनकी अजान पर इफ्तार भी कर सकते हैं। तौसीफ हैदर चकवाल, अगर एक बंदा मस्जिद का खजांची है या वैसे ही, बाकी एक चीज़ यहाँ याद रहे कि मौजूदा जो तबका है वो अहले हदीस है या गैर मुकल्लिद है? अहले हदीस हम सब है, रशीद अहमद गंगोई अहले हदीस है, कासिमुल उलूम वल खैरात यह हनफी भी है अहले हदीस है, और हमारे अकाबरीन अल्लामा मुर्शिद कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह और हुसैन मदनी शेखुल हदीस हज़रत अक़दस मौलाना सरफराज ख़ान रहमतुल्लाह अलैह, सलीमुल्लाह ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी ज़िंदगियाँ क़ाल अल्लाह व क़ाल रसूल में गुजर गई, असल अहले हदीस यही है। इस किस्म के अहले हदीस मुझे समझ में नहीं आते कि जो बुखारी के एक सफ़ा भी बग़ैर एराब के
अगर किताब दे दे तो इबारत भी न पढ़ सके। इनको न अहले हदीस समझता हूँ ना ये अहले हदीस है। हमारे पास जो तबका मौजूद है वो सलफ़ी भी नहीं है, वो अहले हदीस भी नहीं है, वो गैर मुकल्लिद है। गैर मुकल्लिद एक अलग फितना है, अहले हदीस बिल्कुल ठीक है हदीस पर। हमारे अकाबिर तो हदीस पर ही चलने वाले, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह खुद अहले हदीस ही में يعلم ان اصول الشرع ثلاثه الكتاب والسنه والاجماع والاصل الرابع القياس المستنبط من هذه الاصول كتاب اور سنت اور اجماع یہی بنیاد ہے فقہ کی یہی ہے فقہ کی بنیاد اور قران اور سنت اور اجماع والاصل الرابع القياس چوتھی چیز ہے قياس جو کہ قران اور سنت اور اجماع سے کوئی مسئلہ صراحتا نہ ملے तो फिर इन्हीं तीन की तरफ कियास लौटा करके मुज्तहिद और फकी वो कियास करके मसला निकालता है। इसलिए कुरान और हदीस ये फ़िकह के माखिज़ है और मसादिर है, वो फ़िकह फ़िकह ही नहीं है कि जिसमें कुरान भी ना हो और हदीस भी ना हो। ये तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफ़ी, मालिक अहमद बिन हम्बल, इन हज़रात पर इल्ज़ाम है। ये हज़रात सलफ़ी भी है, ये अहले हदीस है, हमारे अकाबरीन अहले हदीस है। मौजूदा जो तबका है वो न सलफ़ी है न अहले हदीस है, वो खालिस गैर मुकल्लिद है और बिल्कुल उनसे। गैर मुकल्लिद का मसला मुझे बता देना, अहले हदीस बिल्कुल ठीक है। तौसीफ हैदर चकवाल, अगर एक बंदा मस्जिद का खजांची है या वैसे ही उसके पास मस्जिद के पैसे, तो वो बवक्त मजबूरी इन पैसों को इस्तेमाल कर लेता है कि दो चार दिनों में जब वापस पैसे मेरे पास आएंगे तो मस्जिद के पैसों में डाल दूँगा, साथ कुछ इजाफी पैसे भी डालते हैं जो मैंने इस्तेमाल किया है, इसके लिए ऐसा करना शरण जायज़ नहीं? बिल्कुल जायज़ नहीं है। मस्जिद का पैसा आपके पास अमानत है, मस्जिद के लाख रुपए आपके पास रखे हुए वो अमानत है। कल अगर डाका डलता है और वो पैसे उठा करके कोई ले जाता है, आप पर ज़मानत उसकी नहीं है। आपने मस्जिद के पैसे अपने कारोबार में लगाए, एक दिन के लिए लगाए, दो दिन के, चार दिन के लिए लगाए, मस्जिद के पैसे कारोबार में लगाए और मस्जिद के पैसे आपने अपने किसी और काम में लगा दिए और मस्जिद की फिर चंद दिनों के बाद मस्जिद का पैसा आपने इतना एक लाख रुपए निकाल करके एक जगह रख दिया और वो ज़ाय हो भी गए, वो अगर ज़ाय हो गए आपसे, डाका डल गया, इसकी ज़मानत आप पर आएगी। आपने चूंकि मस्जिद के असल पैसे उनमें उनको यह कि अपने खर्चे में लगाए, इसलिए इसका ख्याल कर ले, ये शरण आपकी। बाकी जो आपने किया है, अब चूँकि इजाफी पैसे भी आपने दिए तो इस वजह से आइंदा के लिए उसको मस्जिद के पैसे और मदरसे के पैसे को अपने काम में आप नहीं लगा सकते। अल्लाह आपका हामी हो, अल्लाह आपका नासिर हो। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।